रस्सी पकड़ के उसे जैकेट पकड़ो। इधर आओ यार। रस्सी होल्ड, रस्सी होल्ड, रस्सी होल्ड, रस्सी होल्ड। रस्सी नहीं है भैया, ये होपलेस नहीं होना चाहिए भैया, आप लोग होपलेस हो रहे हैं। बहुत अच्छा था यार, मजा आने वाला था और आप होपलेस हो गए। थोड़ी पैडल छोड़ो, पूरा स्टिल वाटर है, अब कुछ नहीं होता, अब तो स्टिल वाटर है पूरा। मेजर रैपिड में डरे नहीं, बताओ ऐसे छोटे से